रिंग ऐप एक स्मार्ट होम सिक्योरिटी ऐप है जो मुख्य रूप से वीडियो डोरबेल और सिक्योरिटी कैमरों से जुड़ा होता है। इस ऐप की मदद से आप अपने घर के दरवाजे पर लगे कैमरे से लाइव वीडियो देख सकते हैं और किसी भी व्यक्ति से बात कर सकते हैं, चाहे आप घर पर हों या बाहर। इसमें मोशन डिटेक्शन अलर्ट भी मिलते हैं, जिससे तुरंत पता चल जाता है कि दरवाजे पर कोई है। इस ऐप को मोबाइल या टैबलेट में इस्तेमाल किया जा सकता है। रिंग ऐप की वजह से लोग अपने घर को सुरक्षित महसूस करते हैं और कहीं से भी निगरानी रख सकते हैं। ये खास तौर पर अमेरिका और दूसरे देशों में बहुत लोकप्रिय है।